33,318 मीन्स 33,318 किलोमीटर चल चुकी है। तो मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि इतना किलोमीटर कंप्लीट होने के बाद में जो इसके टायर की कंडीशन है वो कैसी है, क्योंकि इसमें बार बार पंचर होता रहता है और उसमें रिपेयर करना पड़ता है। ब्रिज स्टोन इकोपिया के टायर हैं इसमें जब मैंने लिया था। तो अभी मैं टायर चेंज कराने का सोच रहा हूँ, बट अभी मैंने नहीं करवाया है, अभी जस्ट इसका रिपेयर ही करवाया टायर का। तो जैसे ही मैं करवाऊँगा मैं आपको वापस बताऊँगा। ऐसा सभी टायरों में है, चारों के चारों टायर। इवन कहीं जगह पर कट भी लग चुके हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे।